हाँ खींचे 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 खींचू ऐसे? हाँ वैसे खींचे साइड से फट जाएगी। कोई नहीं बोल भी थी ब्रो ये कैसा फोन है? अच्छा फोन अच्छा होना चाहिए। पूरा फोन अच्छा है कोई कमी नहीं है 10-15 दिन तक आ जाता है 25 दिया था एक दिन यहाँ से मैं तो क्या एक दिन में 25? मैं तो मोड़ तक खाली में अकेला वैसे तो बहुत है सेल चल रहा है ना आ जाए एक दिन, इसके अलावा हाँ अभी कहाँ पड़ा बहुत चार पड़े। पता नहीं ये है कि वो बता नहीं ये तो 128 GB वाला होगा कमी का देख लेना चाहिए ना क्या है। कुछ नहीं होता है वो तो है। सिग्नेचर कर दीजिए यहाँ पे एक हाथ हाँ हाँ यहाँ का एक पार्सल है ना हमको कॉल करना हेलो हाँ भैया आ रहा हूँ मैं एक पार्सल दे रहा था यहीं पे हाँ गौतम बोल रहे हैं ना हाँ तो मैं आ रहा हूँ एक पार्सल दे रहा है वो बंदा खोल रहा है पार्सल ये GIC इंटर कॉलेज है ना गवर्नमेंट इंटर कॉलेज अरे अच्छा दिखता है फ़ोन पीछे से थोड़ा गोल है बस धन्यवाद दा। बढ़िया फ़ोन है मैंने बहुत दिया है चार्जेस में भी हाँ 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 चार्ज है चलो। हो गया इसके साथ कोई और वारंटी पेपर वेपर आया तो नहीं है? हो गया हाँ इसके अंदर है कवर